देखु तीन टा मंकी आम बस जड़े कानर हाथ देजी जड़े पार्टीर आ जड़े आखिर ये तार बस सब देखुँ बस बस तीन मंकी बस ये खेल त्रिना देखो हो गया। हाय हेलो नमस्कार जय जगन्नाथ मु कल्पना आपण मानक मो चैनल तरफ स्वागत जनाऊँगी। आपण मैंने सब केमती अच्छा आशा करें समस्ते बहुत भल थे आम बास सब ठीक ठाक अच्छु भल अच्छु। तो गाँव को जीवा आमर पाखे आसला पैकिंग मेकिंग तो चलो अलरेडी कहीं दुई दुईटा छुआ तांकर तो बहुत सारा जिनस जी आम बापा माँ जिनस न थाए मेडिसिन पाखरु माने बड़ झील पाठ पढ़ला बही खाता पाखरु ड्रेस पाखरु सज जिन पाखरु माने दी जन सबकि नवा पड़े मन पकईकि। तो चलतु बेसी कथा हबार नहीं आम आग को जीवा आमर डेली ब्लॉग देखेबी। तो चलतु आज झीटी नुआ नुआ पेटिया ट्राए करुच्ची किसी दिन हम तो कसरत भी बहुत कर देखु कौन है होनी ट्राए कर आउथर कर हम निश्चित हम मो मार हाँ ट्राए कर यस यस गुड जॉब बेटा गुड जॉब करे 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 ट्राए करे हाँ हो यस यस मजे आज सक्सेस हम निश्चित भाव में यस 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 ओ हेलानी आउथर कर हाँ हाँ आउथर कर मामा हाँ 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 आउथर कर ट्राई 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 कर फाइनली वो बेबी पूरा साक्षी आशु देख पेटीज यस गलीवा पेटे दी जाजी भाया ना लो मैं हाथ रे यही काट देली मु काट देली गलीवा सुनो हाय मुंडा देख टिके आ मुंडा देख हां देखि यस इस कुथुज मालू कितने जोर कुंथौची पड़े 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 पेट्रोल पड़ आज जो पड़े मु गोटे आपण मान सहित गोटे कथा शेयर करी एबे जो गोटे एक्सीडेंट हैला सोर बाहनका करमंडल जो बहुत दुखद घटना ये कि बेसी आमको दुख लगुच कि सीटा मो शाशुर गाँ माने से जो बाहानगा स्टेशन लु आम घर माने शाशुघर जे मात्र गोटे कि 1.5 किलोमीटर दूर माने सी जो आम शाशुमा फोन कले सांगे सांगे कि देखिलुणी आम ये एक्सीडेंट हो शाशुमा कहते कि जे माने से जो एक्सीडेंट हैला इतनी जो गाड़ीटा हैला माने इतनी जोर साउंड होती माने शाशुमार का भी कहते आमको शुणागला आ सडनली लाइन कट हो गला से मैंने कहते मुझे सांगे सांगे मुझे रोषे करते सांगे सांगे आसिकी मोबाइल देखला बेले को सब घटना माने भारी दुखद घटना तापर केते फैमिली रो केते लोक आसुवे जाऊे फैमिली कहार किए बापा हरैला किए पुओ को हरैला किए पिला माने सब पिला तार सब हरई किए माँ को हरई किए स्त्री को हरई किए स्वामी को भी हरई केते कौन किए हर जाए। प्रभु जगन्नाथ समस्त को भल रखते समस्त आत्मा को शांति दियो बहुत दुख छाड़ जो जहाँ हबार थी हम। तो आमर जो गाँव को जीवा जो आसीगला पाखे आसलानी शाशु माँ का सब डरुंच कहीं सडनली पुणी आम घर पाखे घटना सब घटी से तो सी माने पूरा बहुत डर जाऊँ खाली कहते केमती आसी तुम सब भल भले आम घर पहुँची जाओ निश्चित समस्ते भी डरवा निहाती माने कहला भाया ऑटोमेटिक डरटा आसो समस्त छाड़ जहाँ हो तो गला कौन कर माने आमर से जो बाहानगा हाई स्कूल से हाई स्कूल रे 300 माने सब कुड़ा होता से वीडियो भी मो पाक आसला मुझे देखी पारे मो मैंने देखी भी पारूँ से आम से बाहानगा हाई स्कूल माने मो स्वामी जे से स्कूल पढ़ुते
ସେଇଠି କୁଡ଼ା ହେଇଛି ଆଲୋ ଭଗବାନ ଯେଉଁମାନଙ୍କର ସବୁ ବହୁତ କିଛି କ୍ଷତି ହେଇଛି ନା ସେମାନେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଖୁସିରେ ରଖ ପରିବାର ଆଉ ଯେଉଁମାନଙ୍କର ସବୁ ଚାଲିଗଲେ ଉପରକୁ ଭଗବାନ ତାଙ୍କ ଆତ୍ମା ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶାନ୍ତି ଦିଅନ୍ତୁ ବାସ୍ ଏତିକି କହୁଛି। ଗୋଟେ ପିଲା ଫାଇନାଲ ତ ସକ୍ସେସ୍ ହେଇଗଲା ପେଟେଇବାରେ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ତ ସେ ଯେଉଁ ନୂଆ ପେଟେଇକି ଶୋଉଛି ଏନେ ତା ପେଟ କାଟୁଛି କି କ'ଣ ବାପରେ ବାପ ଜମା ଆଉ ଶୋଉନି ପେଟେଇ ପଡ଼ୁଛି ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ତ ଯେତେ ସିଧା କରିଦେଲା ସେ ଶୋଇ ପଡ଼ୁଛି ମାନେ ସିଧା କରି ଶୋଇଦେଲା ବେଳକୁ ସିଏ ତାର ଉଠି ପଡ଼ୁଛି ଉଠି ପଡ଼ିକି ପୁଣି ପେଟେଇ ପଡ଼ୁଛି ପୁଣି କାନ୍ଦ ଷ୍ଟାର୍ଟ କଲା ତାକୁ ପୁଣି ସିଧା ଶୁଆ ଏଇ ହିଁ ଆମର ଚାଲିଛି ଏବେ ଗୋଟେ 2 ଦିନ ଜିନିଷ ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗୁଛି ମୋ ଝିଅ ମାନେ ଜିନା ଗୋଟେ ପରେ ଗୋଟେ ପାହାଚ ସିଏ ଚଢ଼ି ଚଢ଼ି ଚାଲିଛି ଫାଷ୍ଟ କଡ଼େଇଲା ତାପରେ ହସିଲା ପେଟେଇଲା ବିଶ୍ୱାସ କରେନି ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗୁଛି ତାପରେ କ'ଣ କରୁଛ ଦେଖିବା ମାନେ ପୁରା ମୋ ଝିଅକୁ ପୁରା 3.5 ମାସ ହେଇଗଲା ସେ ପୁରା 3.5 ମାସ ହେଇଗଲା ସେ ପେଟେଇଲା ତାପରେ ଦେଖିଯାଉ କ'ଣ ହେଉଛି ଆପଣ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ଦେଖୁଥାନ୍ତୁ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ସେ ପୁରା ଖେଳିବାରେ ବ୍ୟସ୍ତ ଅଛି ଆଜିକାଲି ନୂଆ ନୂଆ ସେ ପେଟଉଛି ଏଇ ବୁଲିଲା ଗାଡ଼ି ସେଠି କନ୍ଥାଟା ବିଛେଇ ଦେଇଥିଲି କାହିଁକିନା ସୋଫାରେ ସେ ଖେଳୁଛି କେତେବେଳେ ଇଏ ହଉ ବୋଲି ସେ ତାର ଖେଳିବାରେ ବ୍ୟସ୍ତ ଯାଏ ରାନ୍ଧେ କେତେ ଦୂର କ'ଣ ହେଉଛି ଆଉ କ'ଣ ହେଇଛି ଜିନା ଜିନା ମାମା ଦେଇ କ'ଣ ହେଇଛି ଲୋ ମାମା ଟିକେ ଦେଖେଇଦେଲେ ତମ ମୁହଁଟା ଟିକେ ଦେଖେଇଦେଲା ଇଲୋ ବାବା ଲୋ ମୋ କୁନି ମାମା ମୋ ସେଟା କାହିଁ ଟାଣିଛୁ ଏଟା ବ୍ୟାଡ୍ ହ୍ୟାବିଟ୍ नो गुड अरे हाय हेलो एवरीवन मु जीना आपण माने मो चैनल मो मामा चैनल स्वागत जणाउछि मो चैनल जदि आपण माने माने मो चैनल नहीं मामा चैनल जदि आपण माने भले लागुछि तो गुटे लाइक करिवे लाइक तो एमिति करते हाँ एटा शिखिनिबे गधुटेबे से कहि पाउनी हाँ एटा लाइक करिवे कमेंट करिवे और सब्सक्राइब करने में ए ड्रेस टेक्निक गंदा आउ गोटे तरह बैग भीतर पशि जाइए परिवा सब नहीं सी सब से फ्रिज रे रखुची बापा रख से भल से रख पूरा कामिका बस मोर बहुत सारा परिवा से रखी सारा आउ ये फ्रिज देखे मामा के सजे रखु बाबा रे फ्रिज जगह नहीं कोबी सी सब फ्रूट्स कुंदरी मका आंब फांब कौन सब छाड़े सी सब मो झील सब सजे रखदेला देख आउ से सजे रख हाय कनमा हाय मो ना होची बीजेडी ता ना होची आउ मु सबुज बेस्ट हाय ये मेरा दोस्त है प्रज्ञा और ये हमारी सीबी ये आपको दिख रही है और इसका हाथ दिखाए इसका हंसाए और इसकी नई ड्रेस और इसने आज पोनी टेल बांधी है क्यूट सी So bye bye friends, like, subscribe and share.